तो ऐसे लोग जो ऐसी डकारें मारते हों कि डकार मारने से उनका इर्द गिर्द, उनकी सराउंडिंग उनकी तरफ मुतवज्जे हो जाए, ये एक दफ़ा नहीं बल्कि दिन में और कई दफ़ा दिन में और कसरत से कई दिन मुसलसल ऐसी डकारें हों कि जिससे सारा इर्द गिर्द मुतवज्जे होता हो, साथ के साथ इस मरीज़ या मरीज़ा को शदीद तरीन मीठे की हाजत और शौक़ हो और मीठा खाने के बाद तकालीफ़ में मज़ीद इजाफ़ा होता हो, तो ऐसा फ़र्द, ऐसा मर्द, ऐसी औरत अपने मैदे की तकालीफ़ की दुरुस्तगी के लिए, अपने मैदे की शिफा के लिए अर्जेंटम नाइट्रिकम 30 सुबह दोपहर शाम 3 मरतबा 5-5 कतरे पिएंगे और 1 घूंट पानी में पीना है। और इसका आइडियल टाइम होता है खाने से पहले, और अगर आप खाने से पहले भूल गए तो परेशान नहीं होना, फिर खाने के आधा पौना घंटे के बाद 1 घूंट पानी में 5 कतरे पी लें।